अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स आज की वीडियो का टॉपिक है कि कौन से बर्ड्स किस एज में ब्रीड शुरू करते हैं। तो चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ। जैसा कि आप देख रहे हैं ये बजीज़ है, बजरी। ये 5 से 7 माह में ब्रीड करता है। ये हैं जी कॉकटेल 10 से 12 माह में ब्रीड करते हैं। ये है जी रंप, ये भी 10 से 12 माह में ब्रीड करते हैं। ये है रोज़ीला, ये 14 से 16 माह में ब्रीड करते हैं। ये है रिंगनेक 2.5 से 3 साल में ब्रीड शुरू करते हैं। ये है कोकाटो 5 से 6 साल की एज में ब्रीड करता है। ये है रा पैरट, ये 2.5 से 3 साल की एज में ब्रीड करता है। ये ज़ेब्रा फिंच मतलब फिंचेस 4 से 5 माह में ब्रीड करती हैं। लव बर्ड जो हैं वो भी 8 से 10 माह में ब्रीड करते हैं। ये हो गया डव 4 से 5 माह में ब्रीड करते हैं। कबूतर जो हैं वो 5 से 6 माह में ब्रीड करते हैं। अफ्रीकन ग्रे पैरट ये भी 5 से 6 साल में ब्रीड करते हैं। ये हैं जी मकाओ पैरट भी 5 से 6 साल की एज में ब्रीड करते हैं।